दिए गए संख्याओं में 3 का स्थानीय मान बताएं। देखते हैं स्थानीय मान कैसे बनता है। स्थानीय मान यानी उसका स्थान। अब इसको लिखेंगे 7 3 2 1। स्थान यहाँ देखेंगे 3 है और 3 के इधर कई गो अंक है, एगो एगो दूगो, इस पर हम 0 लगा देंगे। एगो इसका बदले लगाएंगे, एगो इसका बदले लगाएंगे। अगर हमको ये वाला बनाना है 3 4 2 5, देख सकते हैं 3 4 2 5। 3 यहाँ पे हम लोग लिख देंगे, इसके बदले में 0 होगा, इसके बदले में 0 होगा, इसके बदले में, ये इसका स्थानीय मान है। बाकी ये जो 2 क्वेश्चन है आप हमें बना के दिखाएंगे।